हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो गाइस आज अपन बात करते हैं चेन नॉइज़ के बारे में। बहुत से लोग की बाइक में चेन की नॉइज़ आने लग जाती है। आज इसके बारे में बात करेंगे। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा, बाकी चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को लाइक कीजिएगा, ठीक है। और अगर कोई दिक्कत है तो मुझे वीडियो के नीचे कमेंट कीजिएगा। बाकी वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा, आप लोग को तभी समझ में आएगा चेन नॉइज़ के बारे में, ठीक है। तो आइस करते हैं वीडियो स्टार्ट और आप लोग को बताता हूँ चेन नॉइज़ के बारे में। तो थोड़ा सा इसको ना आप लोग डिटेल में जानो, ठीक है। नहीं तो ये समस्या एक ऐसी है, अगर आपको दिमाग पे लग गई तो आपको ऐसा लगेगा कि ये बहुत ज़्यादा दिक्कत है, और अगर दिमाग पे नहीं लगी तो कोई दिक्कत नहीं है। तो वीडियो को देखिए पूरा लास्ट तक, आपको बताता हूँ। तो सबसे पहले आपको ध्यान रखना है, जैसे कि अभी अपनी चेन है, ठीक है, यहाँ पे देख सकते हो आप चेन, ठीक है। तो आपको थोड़ी सी ड्राई दिख रही होगी, ठीक है। अब ये ड्राई है, ठीक है, और बीच में देखोगे कुछ कुछ पार्ट उसके गीले गीले दिख रहे हैं। लेकिन गाइज ये चेन हो गई है अब गंदी, ठीक है, मतलब डर्टी हो गई है, बेकार हो गई है। तो इसको अपने को क्या है कि गाइज पहले इसको क्लीनर से क्लीन करना पड़ेगा, ठीक है, तभी कुछ काम जमेगा। अगर मैं इसके ऊपर वापस से इंजन ऑयल या चेन लूब डाल दूंगा तो जो चेन की नॉइज़ है वो आएगी, क्योंकि इसके अंदर आप ध्यान से देखोगे तो जो धूल मट्टी कंकड़ होते हैं, जैसे कि ये रोड पे पड़े होते हैं, मिट्टी विट्टी रेत, ये सब लग चुकी है, ठीक है। और ये जो सबसे ज़्यादा जमा हुई होगी जो फ्रंट का स्प्रॉकेट होता है अपना वहाँ पे। तो कभी भी गाइस अगर फ्रंट के स्प्रॉकेट की आप चेन को अगर आपको साफ़ करना है ना, तो एक बार क्या करा करो, 6-7 महीने में एक बार ये ढक्कन खोल के, जिस बाइक में इस टाइप की चेन होती है ना, मोटी चेन है, उसमें बहुत दिक्कत आती है। ये ढक्कन को खोल के, और ये उन बाइक्स में आती है जिनमें ऐसा कवर नहीं होता चेन, इस ढक्कन को खोल के इसमें पूरे गंदगी लग जाती है, मतलब कीचड़ विचड़ है, मट्टी धूल ऐसे रेत मिट्टी, तो यहाँ सब भरा जाती है। और फिर इस वजह से देखोगे आप यहाँ ध्यान से तो स्लज जमा हुआ है, ठीक है, चेन में। तो ये करता है नॉइज़, ठीक है। फिर आप लोग अगर इसमें नया चेन स्प्रॉकेट भी डलवा लोगे ना तो भी वो नॉइज़ आएगी, ठीक है। तो इसको सही करने के लिए आपको क्या करना है कि ढक्कन खोलना और पूरा इसको क्लीन करना है, ठीक है। उसके बाद अब बताता हूँ होता क्या है। ये गाइस स्लज जो गाइस मैं आपको बताता स्लज के बारे में। तो अगर आप यहाँ पे देखोगे जो अपना जो स्प्रॉकेट है बड़ा वाला, देखो ध्यान से, इससे आपको स्लज दिख रहा है। तो गाइस यही स्लज जो होता है आपकी गाड़ी में चेन की नॉइज़ क्रिएट करता है, ठीक है। और अभी बात कर लेते हैं अपन थोड़ी सी कि जिनने नया चेन स्प्रॉकेट डलवाया है उनके इसमें अगर नॉइज़ आ रही है तो उसके लिए क्या करें, ठीक है। बहुत से लोग के इसमें ऐसा होता है कि नया चेन स्प्रॉकेट डलने के बाद भी आवाज़ आती है। तो उसके कुछ रीज़न होते हैं। एक्चुअली होता क्या है गाइस, जब नया चेन स्प्रॉकेट होता है तो थोड़े चलता है ना वो, तो ये समझ लो आप घिसता है वो, तो थोड़े दिन तक आवाज़ करेगा वो, ठीक है। तो उसके लिए आपको क्या करना है, आप उसमें प्रॉपर चेन ल्यूब डालते रहे, ठीक है। चेन ल्यूब डालना, चेन ऑयल मत डालना, ठीक है। क्योंकि चेन ऑयल बहुत से लोग क्या करते हैं, जो चेन ऑयल होता है इंजन ऑयल वाला वो डाल देते हैं। तो उसके लिए क्या एक प्रॉपर वीडियो अलग से बनी हुई है मेरे चैनल पर, आप लोग चेक कर लेना। क्योंकि गियर ऑयल डालोगे तो ठीक रहेगा। अगर इमरजेंसी में आपके पास में चेन ल्यूब नहीं है या गियर ऑयल नहीं है तब आप इंजन ऑयल डाल सकते हो, बट वो जला हुआ नहीं होना चाहिए, वो प्रॉपर नया होना चाहिए, ठीक है। तभी अगर वो पुराना है जला हुआ, जो बहुत से मैकेनिक लोग की दुकान पे रखा हुआ है तब बॉटल में भरा हुआ, वो नहीं डलवाना आपको, ठीक है। कभी भी डलवाओगे तो साफ़ सुथरा डलवाना, क्योंकि अगर गंदा डलवाओगे तो उसमें लुब्रिकेशन की जो क्षमता है ना वो रहती नहीं है, ठीक है। तो वो तो चेन घिसेगी और कचरा भी चिपकेगा, ठीक है। अभी मैं आपको बताता हूँ ना इस स्प्रॉकेट में क्या प्रॉब्लम आती है, ठीक है। इसके लिए आपको क्या दिक्कत आती है मैं आपको बताता हूँ। तो भाई जो नया स्प्रॉकेट रहता है ना, उसमें एक तो कई बार क्या होता है, ये जो एडजस्टमेंट होता है चेन का, ये गड़बड़ सेट हो जाता है थोड़ा बहुत ऊपर नीचे। दूसरी चीज़ क्या होती है कि जो चेन का लॉक होता है गाइस, अभी पता नहीं किस साइड में है, एक चेन का गाइस लॉक होता है, वो लॉक अच्छे से सेट नहीं हो पाता है, ठीक है। तो उससे भी टेक टेक करके आवाज़ आती है। और अगर वो लॉक से भी आवाज़ आ रही है तो आपको क्या करना है, वो लॉक को देख लेना है। कई बार क्या होता है, जो अपन नया चेन स्प्रॉकेट खरीदते हैं कभी कभार लॉक गड़बड़ आ जाता है, जो उसके अंदर रबर होती है वो रबरें कट जाती है, ठीक है। और वो रबर कटने के बाद जब आपकी गाड़ी चलती है ना, चेन में से टक टक टिक टिक साउंड आता है, तो वो उसी से आता है। या तो फिर आप लॉक चेंज कर दो, ठीक है,
जिन लोग की भी गाड़ी जब आप बाइक चलाते हो और चेन में से टक टक आवाज़ आती है, टिक टिक आवाज़ आती है, खन खन टक टक, जब गाड़ी चलती है चिक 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 टाइप की, तो आप उसके लिए वो लॉक को चेंज कर दो, आपका जो मैटर है वो सॉल्व हो जाएगा। बाकी कई बार ऐसा भी होता है कि चेन आपकी बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाती है। जो चेन के बीच में आप गाइस देख रहे हो ना, ये रोलर, ठीक है, ये देखो ये रोलर के कड़े आते हैं, ठीक है, बहुत ज़्यादा जब कड़े आते हैं तो नॉइज़ आने लग जाती है। अगर लॉक के बाद भी आवाज़ आ रही है तो आपको फिर क्या करना है, चेन को चेंज कर देना है, ठीक है। लेकिन अगर नई गाड़ी है, नया चेन स्प्रॉकेट और फिर भी आवाज़ आ रही है तो चेन को क्या करो, क्लीन करो, उसके बाद में वापस से मस्त आप जो गियर ऑयल या चेन लूब यूज़ करते हो वो डालो और भूल जाओ, ठीक है। बाकी इसको हर 1-2 हफ्ते में चेन लूब करते रहना चाहिए। और अगर आपकी गाड़ी ऐसे धूल डस्ट वाले इलाके में चल रही है तो चेन को हर 15-20 दिन में साफ़ कर लो, ठीक है। क्योंकि अगर ये कचरा चिपक जाता है और इसी के ऊपर आप चेन लूब लगा दोगे तो जो चेन लूब होता है वो चिपचिपा होता है, ये धूल मिट्टी को जल्दी पकड़ लेता है। चेन लूब चिपचिपा इसलिए होता है ताकि वो चेन में बना रहे, अगर वो चिपचिपा नहीं रहेगा तो जल्दी निकल जाएगा, ठीक है गाइस। तो यही था इस वीडियो में, तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। और अगर कोई क्वेश्चन हो तो वीडियो के नीचे मुझे कमेंट कीजिएगा। बाकी यार गाइस, मैं लाइव आता हूँ तो बहुत से लोग रिप्लाई नहीं देते हैं। अगर कुछ दिक्कत रहती है तो लाइव में बता दिया करो, क्योंकि कमेंट में क्या होता है कि अगर अपन कभी कोई दूसरे काम में बिज़ी है तो कमेंट का मैं रिप्लाई नहीं दे पाता हूँ, ठीक है। तो आप लोग डायरेक्ट जब मैं लाइव आता हूँ तो आ जाया करो। लाइव ज़्यादातर मैं रात में आता हूँ 8-9 बजे के समथिंग, दिन में तो कभी नहीं आऊँगा, जब भी आऊँगा रात में 8-9-10 बजे के समथिंग, तो आप लोग आ जाया करो, ठीक है। बाकी चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अगर कोई क्वेश्चन हो तो वीडियो के नीचे मुझे कमेंट कर दीजिएगा, ठीक है। बाकी मिलता हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है गाइस।